जीवन कभी तो लगता बढ़िया चल रहा है, गाड़ी ट्रैक पर चल रही है, और फिर चलते चलते अचानक से जीवन में कोई तूफान आएगा, गाड़ी डगमगाएगी, नाव हिलेगी, संकट आएंगे, लहरें उठेंगी, विपत्तियां आएंगी, नुकसान आएंगे, धोखे मिलेंगे, संग लोग छोड़ेंगे। पर हे गोविंद, मुझे तैरने दे या बहना सिखा दे, मुझे अपनी रजा में तू रहना सिखा दे। अगर भागवत जीवन में है तो विपत्तियां अकेले नहीं आएंगी, विपत्तियों के आगे आगे मुस्कुराते हुए श्री श्याम सुंदर आए।